सो हाय गाइस, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कोई भी सॉन्ग को अपने आईफोन के रिंगटोन कैसे बना सकते हो। तो आओ शुरू करें। सो गाइस, आपको सबसे पहले अपने पीसी में चाहिए आईट्यून्स, ठीक है। आईट्यून्स आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, जो भी आपका सॉन्ग है, जो भी आपको डालनी है ऐसा रिंगटोन अपने आईफोन में, उसे उठा के आप उसके अंदर डाल दीजिए। नाउ जब आपने आपने उसके अंदर डाल दिया, तो उसके अंदर आने के बाद आप क्या करिए, इसमें राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा सॉन्ग इन्फो, तो किसी में सॉन्ग इन्फो होगा तो किसी में गेट इन्फो होगा, तो उसमें आप क्या करिए, ऑप्शन में जाइए और अपने जो वहाँ पे टाइमिंग होगी उसे 30 सेकेंड तक ही रखिए। याद रखिए, अगर ये 30 सेकेंड से ऊपर हुआ तो ये रिंगटोन नहीं बनेगी। चाहे वो आपने बीच में उठाइए, पर आपको 30 सेकेंड उठानी है। तो आपको ओके करने के बाद आपको क्या करना है, आपको फाइल में जाना है। फाइल में आपको एक ऑप्शन होगा कन्वर्ट, कन्वर्ट में होगा क्रिएट SSE वर्ज़न, तो उसमें हमने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने देखा कि एक और फाइल इसकी बन चुकी है सॉन्ग की, तो हमें वो जो बनी है ना फाइल, उसे उठा के आपको डेस्कटॉप में डाल देनी है। डालने के बाद आपको वो दोनों फाइलें आपको वहाँ से काट देनी है। तो डिलीट, मूव टू रिसाइकल बिन, दोनों फाइल आप वहाँ से काट दीजिए। अब काटने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको अपने आईफोन अपने लैपी से या पीसी से कनेक्ट कर देना है, ठीक है। नाउ हमारा आईफोन आने वाला है, कनेक्ट हो चुका है। तो आ गया हमारा आईफोन, कनेक्ट हो चुका है। तो हमें आई तो हमारे आईफोन में अब हमें जाना है टोन्स में। टोन्स में जाने के बाद हमने जो वो फाइल थी ना, देखो जो हमने बनाई थी, उसको हमने रीनेम कर देना, जो उसका हमारा फॉर्मेट है M4A, उसे रिनेम करके हमने M4R में कन्वर्ट कर देना। करने के बाद हमें क्या करना है, हमें वाली फाइल उठानी है और अपने टोन्स में डाल देनी है। तो आप देख सकते हो कि मैंने एक पहले भी एक रिंगटोन अपने आईफोन में डाली हुई है, तो अभी एक को डालिए। तो आप चेक करते हैं हमारी रिंगटोन। सो गाइज, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर हल्की सी भी आपके काम आती है तो इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। एंड एम रखते हैं सिर्फ 5 लाइक का, क्योंकि पहली वीडियो है। तो स्टे ट्यून्ड फॉर मोर।